2025 के सैलाब ने पाकिस्तान के एक गांव में तबाही मचा दी। कब्रिस्तान पानी में डूब गया, कब्रें टूट गईं और मुर्दों के जिस्म बहकर तैरने लगे। पानी पर तैरते कफन और मुर्दों के सफेद चेहरे देखकर लोग खौफ से कांप उठे। एक शख्स खलील ने देखा कि उसके बुजुर्ग चाचा का मुर्दा जिस्म भी पानी में बह रहा है। दिल दहशत से भर गया, लेकिन अपने चाचा को बचाने के लिए वह पानी में कूद गया। जैसे ही उसने अपने चाचा के मुर्दा जिस्म का हाथ पकड़ा, चाचा की आंखें खुल गईं। उन्होंने गहरी खौफनाक आवाज में उससे कहा, तुम जिंदा लोगों के गुनाह इतने भारी हो गए हैं कि उनकी सजा हम मुर्दों को भी मिल रही है। कयामत आने वाली है, अभी भी तौबा कर लो, वरना ये पानी तुम सबको ले डूबेगा।